Welcome to another episode of ASAP Conversations. Thank you for tuning in. And today we have with us a guest, Lakshmi. Before I hand it over to Lakshmi and ask her to introduce herself, I'd just like to remind all of our audiences who've been watching some of the episodes now that ASAP Conversations, in this new series, we try to look at all the different communities that we work with, all the different types of marginalization that people face, and especially in relation to access to abortion rights and access to SRHR services, and how it has currently been affected by the COVID-19 pandemic. And so therefore, we are inviting guests from all different walks of life and partners and communities and to talk to us. Today we have with us, as I said, Lakshmi, and we'll be using both Hindi and English. So thank you all for tuning in, and I'd move to Lakshmi now. Lakshmi, agar aap thoda sa aap apne baare mein bataye, introduce kare, and aap kya karti hain, aapka kaam. Hello everyone, my name is Lakshmi and I work with the organization called The Ant. It's an organization working in the district called Chirang in Assam. It is under Bodoland. I'm working in different sectors. My organization work in different areas, like one of its area is mental health. So also on children and women's empowerment and development. We also do some work because it is COVID-19 now, so we are also doing some relief work at this moment. So yeah, so that is our area of work, and it is again, I'm telling you that it is one of the region which is always left out, and one region where even people from Assam or nearby neighboring districts or neighboring states also are fearful to come this side, because as and when they say Chirang or Kokrajhar, people are like, okay, yeah, but like, no, they have this assumption ki wahan pe aisa hota hai. So that is why it's again very difficult to work here. So yeah. Thank you, Lakshmi. I think that is as you said, we all know parts of India that are conflict prone, and you are in one of those areas. And just to get a bit more clarity, who are the people that you really work for? Like, which are the communities that you work for? We work with Bodo, because it is Bodo land, so it's a majority Bodo. And around the next population is highly populated here is Bengali Muslims, and also the other Assamese and Nepalese and other tribes also. So we work with both men, women, children, and mostly Bodos and Bengali Muslim tribes communities. Thank you, Lakshmi. So that gives us a picture of the difficult terrain, region, conflict, and also the extreme marginalization that the people that you work with face. So yeah. So thank you. And one more, I have missed Santhali also, Adivasi. So all the tribal communities or the indigenous people and the minorities. So, yes. So thank you so much, and for doing that commendable work that you do, and in that region, which will be a difficult task for most of us. So moving forward, I mean, you know, given that you've worked there now and you know the ground reality so well, I want to just find out from you a little bit about the situation before the pandemic hit us. मतलब क्या परिस्थिति थी COVID-19 से पहले भी? Like, क्या क्या समस्याएं आती थी, कौन सी सिचुएशंस आप फेस करते थे, आपकी कम्युनिटीज फेस करती थी, सो व्हाट वर द मेजर गैप्स, बिकॉज इट इज 70+ इयर्स सिंस इंडिपेंडेंस, बट देयर आर स्टिल दीस पार्ट्स ऑफ द कंट्री व्हिच आर एक्सट्रीमली अंडर डेवलप्ड.
So if you can give us a bit of that picture, and especially keeping in mind that we want to know, especially in relation to abortion rights and SRHR access, क्या परिस्थिति थी वहाँ पे जहाँ पर आप काम कर रहे हो अभी इससे पहले? As I told you कि अगर even people from like say Guwahati, it's where we work is 3 hours journey from Guwahati, from here to Guwahati. So hospitals के हालत इस तरह के होते थे कि there is no doctor. और लोग इवन पीपल फ्रॉम अदर पार्ट्स ऑफ असम दे वो डरते थे यहाँ पे आने के लिए, बिकॉज इट्स लाइक 1996, 1997, 2012, 2014, so there has been like बहुत बार इस तरह के इतने हुए हैं, एंड लोगों के दिमाग में इस तरह का एक माइंड सेट हो गया है कि लाइक दिस कम्युनिटीज आर violent communities और यहाँ पे नहीं जाना है. So those sort of mindset लोगों का होता है. Even other parts of the country though I can understand, but even nearby भी इस तरह के mindset लोगों के हैं. तो यहाँ पे health facilities and अच्छे doctors मिलना बहुत ही मुश्किल हो गया है था रहता था. और प्लस हॉस्पिटल्स में सर्विसेज अच्छे नहीं होते थे, स्पेशली गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में. तो अभी पैंडमिक से पहले भी बहुत सारा चीजें अगर हम SRHR के नज़र से अगर हम देखें तो भी बहुत इजीली यहाँ पे, जैसे कि अगर एक महिला को अबॉर्शन करना है तो बहुत इजीली हर एक हॉस्पिटल में नहीं होता है. शी हैज टू गो टू maybe काफी दूर जाना होता है, अराउंड 30 to 40 kilometers या 50 kilometers आपको दूर जाना होता है उस तरह से. तो उस तरह के, एंड प्लस हमारे जो इंडियन जो एक क्योंकि हम मैं जिस पे काम करती हूँ वो हम जेंडर बेस्ड वायलेंस पे भी काम करते हैं, तो हमें बहुत सारे केसेस डोमेस्टिक वायलेंस के मिलते हैं, एंड लॉकडाउन के बाद तो और भी केसेस मिल रहे हैं. इनफैक्ट हमें लग रहा है कि हमारे पे जितना रिपोर्टिंग हुई है वो कम है, क्योंकि हमें जितना अभी तक केसेस हमें मिल रही है कि लॉकडाउन के बाद हो रहा है वो कम है, क्योंकि हम बहुत कम लोगों तक ही शायद पहुंच रहे हैं. पहले हमारी रीच ज्यादा होती थी, अभी रीच कम है तो शायद इसलिए कम हो रही है. हमें लगता है कि इससे भी कई ज्यादा केसेस डोमेस्टिक वायलेंस के हो रहे होंगे, बहुत सारे महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है, लेकिन महिला हमारे पास नहीं आ पा रही क्योंकि उनके पास मोबाइल का एक्सेस नहीं है, इंटरनेट का एक्सेस नहीं है, तो उसके वजह से. लेकिन जब भी लोग महिलाएं आती थी तो कई बार सेक्सुअल वायलेंस के केसेस भी आते थे जिसमें वो रिपोर्ट करते थे कि इस तरह से हुए हैं, जिस चीज को वो खुले से अपने समाज में नहीं रख सकती है या लोगों के साथ वो खुले से नहीं बता पाती है. और हमारा यहाँ का जो कल्चर है कि जब भी वायलेंस होता है तो उनका एक सोसाइटी है, एक समाज है जो ट्रेडिशनल वे में उस चीज को मतलब रिजॉल्व करने की कोशिश करती है, एंड हर बार वो मेन के उसमें ही रहता है ना. तो इट्स ऑलवेज अगेंस्ट वुमेन कि हर बार वुमेन के फेवर में नहीं होता है, एंड एवरी टाइम दे ब्लेम वुमेन. तो उसी चीज को देखते हुए भी मतलब अभी भी इवन लगता है कि अगर हमारी जो सोसाइटी है जिसमें कि वुमेन उसका कोई डिसीजन नहीं, उसका कोई चॉइस नहीं है कि वो इस बच्चे को रखना चाहती है या नहीं चाहती है. तो अभी भी अगर हम देखें, जब मैं फील्ड में भी जा रही थी फॉर रिलीफ वर्क, आई फाउंड कि बहुत सारे केसेस ऐसे को बहुत सारी महिला का स्थिति इस तरह से होती थी कि अनवांटेड प्रेगनेंसी, उसे नहीं हो मतलब शी डोंट वांट दिस चाइल्ड, बट सिचुएशन ऐसे हो जाती थी कि she had to मतलब. तो इस तरह से पहले भी होते थे, and after the COVID तो हमें मिल ही रहा है केसेस. तो बिफोर द COVID also this was nothing new कि महिलाओं को बहुत सारे सर्विसेस मिल रहे थे, अवेलेबल थे, वैसे मैं नहीं बोल सकती क्योंकि ये एक चीज है जो महिला खुल के बोल भी नहीं सकती, एंड हमारे यहाँ पे जो सर्विसेज है वो इतने अवेलेबल नहीं है. अगर उसे एक महिला को अबॉर्शन करना है तो इट्स नॉट अ वेरी एक दिन का कोई डिसीजन नहीं है, इट टेक्स
lot of time for her. So uske baad mein phir wo jab jaati hai to usko she has to travel a lot and then usse ye services milti hai. And even hospital se bhi jo aasha worker hote hain वो उनके लिए वो जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होते हैं वो हर बार अवेलेबल नहीं होते उनके साथ उनके पास. तो कई बार अनवांटेड प्रेगनेंसी प्लस अनसेफ अबॉर्शन का जो मेथड है वो यूज करती है महिला. तो लक्ष्मी आपने बेसिकली जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है इस आपने जो बताया उसमें से आई थिंक द टेक अवे इज कि पावर डायनामिक्स हमारे सोसाइटी में हमेशा ही एक पितृसत्ता बोलिए पेट्रियार्की बोलिए वो स्क्यूड रहा है. हैज बीन ऑन बिहाफ ऑफ मोस्टली मेन और इन फेवर ऑफ मेन. तो घरों में भी जो डिसीजंस लिया जाता है समाज में भी डिसीजंस लिया जाता है दे आर मोस्टली टू फेवर मेन. एंड सो ऑल दीज सिचुएशंस लीड वुमेन टू पहले भी पैंडेमिक से पहले भी लेफ्ट वुमेन एट रिस्क वायलेंस का. और वायलेंस के थ्रू जो जो हो रहा है लाइक नाउ वी आर हियरिंग नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन इज ऑल्सो सेइंग देयर इज इंक्रीज्ड calls to the helplines. और ये सिर्फ इंडिया में नहीं ग्लोबल एक इशू हो रहा है ऑफ वायलेंस अगेंस्ट जेंडर बेस्ड वायलेंस. एंड सो ये जो करंट सिचुएशन है थोड़ा उसके बारे में अगर आप बोल सकते हैं लाइक व्हाट इज द करंट सिचुएशन हाउ इज इट अफेक्टिंग जिनके साथ आप काम कर रहे हो बिकॉज ऑलरेडी दे वर इन रिमोट एरियाज ऑलरेडी दे आर मार्जिनलाइज. तो अब की परिस्थिति क्या और यू नो व्हाट इज इट व्हाट हैज इट डन. हाँ तो आफ्टर कोविड द सिचुएशन इज लाइक इट्स द सेम ऑल ओवर इंडिया में जैसे है वैसे यहाँ पे भी है. क्योंकि बिफोर इट वाज लाइक कि अगर महिला को आशा से या एएनएम से कोई सर्विसेज अगर नहीं भी मिलती है या मिलती भी थी आशा से भी अगर मैं आशा से ही पूछूं हम आशा के साथ भी काम करते हैं तो उनसे भी हमें पता चलता है कि कितना उनको सर्विसेज अवेलेबल किया जा रहा है. जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अगर कॉन्ट्रासेप्टिव पिल के ही बारे में अगर बात करूं तो कितना अवेलेबल है उनके पास में उनके पॉपुलेशन कितना एलिजिबल कपल कितने हैं एंड उसके अगेंस्ट में उसे कितना पिल्स या कितना मेडिसिन उनको उनके हाथ में उन्हें अवेलेबल कराया गया है. तो कई बार आशा कुछ ऐसे भी है जो चाहती है बट चाहके भी कुछ ज्यादा नहीं कर पाती है क्योंकि उनके पास में वो चीजें अवेलेबल नहीं है. तो अभी कुछ लॉकडाउन के बाद में भी कुछ ऐसे केसेस दिखे हैं जिसमें कि जो महिलाएं जो हर रोज की जो गोली खाती है मालाडी फॉर एग्जांपल तो वो भी अवेलेबल नहीं है इजीली नहीं मिलते हैं. तो कुछ जो है कि जो आसपास में है कह सकते हैं कि एक छोटी सी टाउन है तो वहां पे महिला ले सकती है आस्था से जाके या गाँव में भी इवन. लेकिन कुछ आशा के भी कुछ लिमिटेशंस होते हैं या इवन ये जो पैंडेमिक जो है ये कोविड 19 जो है इसको इस तरह से स्टिग्मेटाइज किया गया है कि इवन आशा को भी मन में डर है समाज से भी एक रेस्ट्रिक्शंस है उसके वजह से भी कुछ चाह के भी बहुत ज्यादा आशा वो भी नहीं कर पा रहे हैं. तो हमें कुछ कुछ ऐसे केसेस मिले जिसमें कि महिलाएं कह रहे हैं कि उनको प्रेगनेंसी वो नहीं चाहती है कि दोबारा से प्रेग्नेंट होना या एक बच्चे को जन्म देना बट स्टिल वो कुछ एक गांव में मैं जिसको जानती हूँ वहां पे अराउंड 6 महिला जिन्होंने बताया कि वो उनका ये बिल्कुल ही चॉइस नहीं था बट अभी दे आर 1.5 month प्रेग्नेंट और इवन कुछ लोग वेरी न्यू अभी इस लॉकडाउन के बाद ही बहुत लोगों को पता चला है ऐसा. एंड प्लस अगर हम देखें कुछ मेडिसिन या पिल्स की ही बात करें तो वो फिर से अवेलेबल नहीं है. पहले था कि अगर आशा के साथ अगर नहीं भी मिलती थी तो इजिली गो टू द फार्मेसी एंड फार्मेसी से मिल जाता था बट अभी फार्मेसीज में भी कह रहे हैं कि कुछ कुछ जगहों पे जहाँ पे बहुत इंटीरियर जगह है वहां पे ये मेडिसिन अवेलेबल नहीं है. तो उनके लिए ये एकदम बिल्कुल ही मतलब कि ऐसा ऐसा एक सिचुएशन है जिसमें कि वो ना चाह के भी मतलब वो गर्भ धारण कर रही है. एंड अगर हम अबॉर्शन की बात करें आफ्टर दिस लॉकडाउन
उसके बाद भी अगर हम देखें तो कुछ कुछ जगह पे जैसे कि हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो हॉस्पिटल्स में क्योंकि पूरा देश का फोकस अभी कोविड पे है तो अदर जितने भी सर्विसेज है उस चीजों को कहीं ना कहीं लगता है कि जितना फोकस मिलने की जरूरत थी वो उतना नहीं मिल पा रहे हैं। हमारे यहीं पे कुछ दिन पहले एक महिला आई थी, उसके हस्बैंड भी आए थे। महिला 9 मंथ एंड डिलीवरी का केस था ये, एंड देन वो सिविल हॉस्पिटल में गई एंड सिविल हॉस्पिटल से उसे रेफर कर दिया गया एक प्राइवेट हॉस्पिटल में। एंड प्राइवेट हॉस्पिटल में जब गई उनको कहा गया कि वो जो एक मेडिकल इंश्योरेंस जो कार्ड होता है आयुष्मान भारत या जो अटल अमृत जो कार्ड है आप उसको यूज करके आप हॉस्पिटल में दिखा सकते हैं, इस तरह से उन्हें बताया गया। एंड जब वो हॉस्पिटल में गई, हॉस्पिटल में जाने के बाद उनसे क्योंकि वो प्राइवेट हॉस्पिटल है और उसे वो नॉर्मल डिलीवरी नहीं थी तो उनसे कुछ अमाउंट चार्ज किया गया अराउंड 15,000 और समथिंग, और वो बहुत एक गरीब फैमिली से आती थी तो वो हमारे पास यहाँ पे हेल्प मांगने के लिए भी आए थे। एंड उसी तरह हमें पता चला कि इस तरह के हमारे हॉस्पिटल्स में जो SRHR के जो सर्विसेज मिलने चाहिए थे लोगों को वो नहीं मिल पा रहे हैं। थैंक यू लक्ष्मी, अगेन आपने बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट्स उठाए हैं और थोड़ा सा इसको मैं समराइज करती हूँ हमारे ऑडियंसेस के लिए। लक्ष्मी ने जो जो बोला है, बहुत सारे हमारे और भी गेस्ट आए हैं जो जिन्होंने काफी चीजें सिमिलर भी बोली है। सबसे जरूरी बात तो ये कि बहुत लोगों के लिए, महिलाओं के लिए, क्वीयर पीपल, ट्रांस पीपल, बहुत सारे बच्चों के लिए माना जाता था कि स्ट्रेंजर डेंजर है, पर वो एक मिथ है। एक्चुअल डेंजर आपके खुद के घर में होता है। सबसे ज्यादातर जो आपको अटैक कर सकता है वो आपके जान पहचान में से ही कोई होता है। सो दीज आर थिंग्स जो एक तो हम लोग जब पॉलिसीज बनाते हैं या जो कोई लॉकडाउन इन्फोर्स होता है तब हम नहीं सोचते इनके बारे में कि घर ही सबसे सेफ जगह नहीं है बहुत लोगों के लिए। सो आई विश कि हमारे जो पीपल इन पावर हैं, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, वो थोड़ा सोचे इस बारे में भी कि what can we do for ताकि ऐसे सिचुएशन में, ऐसे परिस्थिति में किसी को और ज्यादा डेंजर में ना धकेल देने के लिए। और सेकेंड चीज जो अगेन लक्ष्मी ने बोला है वो भी हम लोग बहुत लोगों से सुन रहे हैं एंड वर्ल्ड वाइड ये प्रॉब्लम है, इंडिया में भी है कि सप्लाई चेन अफेक्ट हो रहा है। बहुत जगह बहुत सारी चीजें जो एसेंशियल माना जाता है, जो एसेंशियल है भी पर शायद उनको एसेंशियल की नजर से ना देखा जा रहा है और वो अवेलेबल नहीं है, इंक्लूडिंग मेंस्ट्रुअल पैड्स भी, जो मेंस्ट्रुएशन के पैड को भी एसेंशियल लिस्ट, पहला लिस्ट से वो नहीं था और सेकेंड लिस्ट में आया। So there are many, many issues that women and you know other queer, trans people, children are dealing with, क्योंकि उनके हाथ में वो सत्ता नहीं है, वो सत्ता किसी और के हाथ में है, and that is what they are also grappling with. और इससे क्या हो रहा है, क्योंकि उनके पास ना सेफ्टी mechanism है, ना वो कहीं किसी को reach out कर सकते हैं, वो उस परिस्थिति में फंस गए हैं जहाँ पे हर तरह का शोषण होना बहुत ज्यादा easy हो गया है और कोई भी शोषण में सेक्सुअल शोषण भी उसका एक यौन शोषण एक उसका पार्ट है। और इस वजह से जो अनवांटेड प्रेगनेंसीज जो केसेस बढ़ के आ रहे सामने, और उनमें से कुछ लोग शायद किसी भी हालत में करके अपने जान को भी खतरे में करके अनवांटेड प्रेगनेंसी को वो करेंगे, वो कुछ अनसेफ अबॉर्शन या कुछ भी वो करने की कोशिश करेंगे क्योंकि उनके पास और कोई साधन नहीं होगा। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स भी नहीं अवेलेबल है, आशा भी नहीं है, कहीं कोई भी कुछ नहीं, इनफॉर्मल जो क्वैक्स थे वो भी शायद अभी अवेलेबल नहीं है लॉकडाउन चलते। सो ये एक बहुत बड़ी दिक्कत हो गई है। और कुछ ऑब्वियसली ऐसे लोग भी होंगे, अब्यूजिव कपल्स होंगे जिनके बच्चे होंगे और जो एकदम ही अनप्लान्ड अनवांटेड जो बच्चे आ जाएंगे और उसके बाद का जो फ्यूचर होगा वो एक अलग ही समस्या होगा अपने आप में। सो वी आर डीलिंग विद सो मेनी इश्यूज at this point, but thank you Lakshmi ki ye points aap leke aaye hain. Ek follow up question hai isko lekar ki aap Ashas ke sath kaam karte ho aur Ashas ka ek bahut important role raha hai abhi tak ka zameeni taur pe health services ko lekar, SRHR services ko lekar aur abhi COVID-19 mein bhi, lekin aap bata rahe the ki ab Ashas ko bhi dikkatein aa rahi hai,
क्या आशाज भी क्योंकि वो भी खुद एक फैमिलीज या उसी सोसाइटी से है, वो भी जनरली ज्यादातर औरतें होती है, उनका पे भी उतना ज्यादा नहीं होता है, इराटिक पेमेंट्स होते हैं, तो उनकी उनका अभी क्या रोल है और उनका क्या समस्या है और उनके बारे में अगर थोड़ा सा आप बताएं। हाँ, जैसे कि मैंने बताया कि आशाज अभी फ्रंट लाइन में है एंड देन वही महिलाओं को हेल्प कर रही है। कई बार कई आशा मैं जानती हूँ जिनको जो पैदल महिलाओं को भी लेके जाती है एंड वॉक करके जा रही है हॉस्पिटल में, कहीं दूर 10-15 किलोमीटर वॉक करके जा रही है ताकि महिलाओं को ये सर्विसेस मिल पाए। और जैसे मैंने बताया कि अगर वो कुछ भी एक अगर मेडिसिन भी है, पिल्स भी है, वो अगर हॉस्पिटल से ही अगर सप्लाई ना हो तो आशा भी महिलाओं तक या जो एलिजिबल महिला है उन तक वो कैसे पहुंचा पाएगी। और COVID-19 चलते हुए उनको जो प्रोटेक्शन वगैरह मिलना चाहिए क्या वो भी मिला है, लाइक जैसे सिंपल चीजें जैसे मास्क हो गए, ग्लव्स हो गए, उसके लिए उनका कुछ अलग हुआ है या उसका क्या परिस्थिति है? मास्क एंड मास्क वगैरह, हाँ वो तो है। अवेलेबल किया गया उनको, वो सारी चीजें उनको अवेलेबल कराए गए हैं। सो दैट इज गुड, ये एक अलग अच्छा स्टेप है स्टेट गवर्नमेंट का या गवर्नमेंट के एटलीस्ट, क्योंकि वो भी फ्रंटलाइन वर्कर्स है एंड जब हम लोग फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए क्लैप करते हैं तो हम भूल जाते हैं आशास के बारे में, क्योंकि वो बहुत ही बारे में जमीनी तौर पे काम करती हैं, बट यस दे आर वेरी हार्ड वर्किंग और बहुत हद तक हमारा हेल्थ सिस्टम उनपे निर्भर करता है। सो माई क्वेश्चन टू यू इज कि COVID-19 लास्ट क्वेश्चन है एक तौर पे, COVID-19 ने जो परिस्थिति क्रिएट किया है कई हद तक ये हम समझ सकते हैं कि हमारी जो सिस्टम्स थी ये पहले से ही शायद नहीं काम कर रही थी, जो आप कह रहे हो कि पहले से ही महिलाएं बहुत दबी हुई थी, अब वो और दब चुकी है, तो ये सवाल आपसे है कि पर क्या हम कुछ सीख सकते हैं इस मोमेंट से जो लोग सत्ता में है, जो लोग ये डिसीशंस बना रहे हैं, ताकि उन तक पहुंचे, ताकि एंड ऑफ द डे हम मिलके कुछ इस सिस्टम से बाहर निकल के एक नया सिस्टम बनाएं जो थोड़ा सा और बेटर हो, जो थोड़ा सा जस्ट हो, जिसमें सबको थोड़ा सबकी थोड़ी थोड़ी मतलब सुनी जाए, सब सब इंक्लूडेड हो। तो क्या आप क्या आपको क्या लगता है कि इस मोमेंट से हम क्या सीख सकते हैं और क्या मांगे रख सकते हैं? एक तो है कि अगर हम महिला और महिला के स्वास्थ्य की अगर बात करें तो एक चीज जो है वो हमारे समाज में, इंडियन समाज में क्या होता है कि इस जो सेक्सुअलिटी है या फिर जो जो सेक्स लाइफ है इस चीज को ही पूरा हम एक शर्म की नजर से देखते हैं। इसे हम हमारे समाज में एक गंदी बात या गंदी चीज इस तरह से हम इसको देखते हैं। इसको सिस्टम से हम शायद हम कुछ कर पाए, बट वो है कि हमारे हमारे सोचने के तरीके पे हम कैसे इसको एक बदलाव ला सकते हैं। और दूसरा ये है कि क्योंकि महिलाएं इतने दबी हुई हैं, महिलाओं को इतने सालों से जो हमारे महिलाओं के ऊपर जो शोषण हो रहा है या अत्याचार हो रहा है, तो वो उनके लिए जैसे बहुत सारे कानून आए हैं, लेकिन वो कानून कितने इम्प्लीमेंटेशन के लेवल पे कई बार वो कानून महिला के हित पे नहीं होती है। जैसे कि डोमेस्टिक वायलेंस का ही जो कानून है वो अगर अभी हम देखने जाए पुलिस स्टेशन में तो कई बार अभी ऐसा होता है कि नहीं, महिलाओं को ही कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है कि चलो ठीक है, हाँ काउंसलिंग वगैरह करके खत्म कर दिया, लेकिन महिला के जो अधिकार है या महिला का जो उसे जो अभी इमीडिएट नीड है वो सारी चीजें अवेलेबल नहीं है। अभी सपोज कोई कोई महिला हमारे पास यहाँ पे आ रही है तो हमारे हमारे डिस्ट्रिक्ट में एक शेल्टर होम नहीं है कि हम उन्हें एक अच्छी तरह से केयर में रख पाए। अगर इसी तरह के जो SRHR की बात अगर मैं कहूँ तो ऐसे सर्विसेज बहुत कम है,
अगर महिला अबॉर्शन करना चाहती है या उसे ये है ना कि प्रेगनेंसी वो नहीं चाहती है, तो उसके लिए सर्विसेज अवेलेबल हो. अभी अगर हम देखें तो हर बार महिला को ही कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, क्योंकि कॉन्डम्स कितने लेवल पे लोग यूज करते हैं, कितने लोग मेन कितना यूज करते हैं, लेकिन हर बार उसमें भी वुमेन के ही ऊपर आते हैं. वुमेन को ही या तो कॉपर्टी या फिर जो भी है माला भी हर महीना हर एक दिन, अगर एक दिन मिस हो जाता है तो उसे फिर से एक डर उसके मन में आ जाता है कि ना फिर ना हो जाए फिर से है ना मैं गर्भ धारण ना कर लूं. तो उस तरह की चीजें हर बार हम उसके मन में ये डर हमेशा रहता है. तो मे भी इसके लिए अगर हर हॉस्पिटल्स में ये अबॉर्शन के सर्विसेज अगर अवेलेबल हो और अगर अबॉर्शन के सर्विसेज बिल्कुल वो ना भी हो तो भी अगर जो भी इमरजेंसी पिल्स है या फिर जो भी सर्विसेज है जितने लेवल तक भी वो अवेलेबल किए जाए. एंड इससे हमें यही सीख एक मिलती है कि महिलाओं के साथ वायलेंस आज का नहीं है, ये हर बार हुआ है. एंड एवरी टाइम कुछ भी पेंडेमिक हुआ या कुछ भी आप एथनिक वायलेंस देख लो, जितने बार भी लॉकडाउन होते हैं या बंदी होती है तो हर बार विमेन पे ही प्रेशर आती है. सो आई थैंक यू सो मच लक्ष्मी, आपका पॉइंट ऑफ व्यू बहुत जरूरी था ऑडियंसेस के लिए भी, क्योंकि हमारा जो सीरीज है हम चाह रहे हैं कि तरह तरह के रीजन से तरह तरह के कम्युनिटीज को रिप्रेजेंट करते हुए, वॉइसेस को रिप्रेजेंट करते हुए हम एक ओवरऑल पिक्चर आपके सामने लाए, दैट वी ब्रिंग द होल पिक्चर इन फ्रंट ऑफ यू. थैंक यू सो मच लक्ष्मी एंड ऑल द बेस्ट, आप कीप कंटिन्यू द गुड वर्क. थैंक्स अ लॉट. आज का इंटरव्यू हम यहाँ खत्म करते हैं. फॉर ऑडियंसेस इफ यू हैव मोर क्वेश्चंस प्लीज राइट टू अस एट discussions.aacp@gmail.com एंड बाय फॉर टुडे.